हेलो दोस्तों, आज हम बुखार सर्दी खांसी का दवा आप लोग को हम बताने जा रहे हैं। आज एक पेशेंट ने कॉल किया था कि सर बुखार सर्दी खांसी हो गया, तो बोला अच्छा ठीक है, दवा हम लिख कर भेज देते हैं। देखिए हम दवा लिख रहे हैं, पहले ऐड लिख दिए। ऐड मतलब दवा हमको जोड़ना है, इसमें क्या क्या लगेगा। उसके बाद टाइप लिख कर उसका कॉम्बीफ्लाम 6 टैबलेट SOS चलेगा। उसके बाद फिर टाइप लिखना है। टाइप मतलब टैबलेट होता है, आप लोग गलत मत समझिएगा कुछ की शॉर्ट में फिर टाइप लिख रहे हैं। टैक्सीमो 200 mg 10 टैबलेट 5 दिन का दवा है, सुबह शाम लेना है। देखिए फिर टाइप लिखे हैं। उसके बाद फिर पूछे तो P40 लिख दिए हैं। P40 10 टैबलेट, ये भी सुबह शाम लेना है। उसके बाद फिर टाइप लिख दिए हैं A to Z ये ले लेना है 5 गो। उसके बाद ये रात में लेना होगा, खाने रात में ले लेना है। उसके बाद फिर टैब मोन्टीना L हो गया 6 टैबलेट, ये भी रात में ही लेना है। और देखिए खांसी है तो फिर एमरोडिल सिरप पर लिखना है। टाइप हो गया, टाइप हो गया, A to Z हो गया, मोन्टीना L हो गया। उसके बाद सिरप लिखना ना। देखिए पहले SY दे दिए हैं। SY देकर उसके बाद एमरोडिल सिरप हो गया। हमें भूल जाते हैं कभी कभी, बहुत दवा लिखते ना, कौन कैसे का। 15 ml तक लेना है 3 बार, सुबह शाम दोपहर 3 बार लेना है 15 ml। एमरोडिल हो गया। इसके बाद देखिए 15 ml पी कर पानी 1 घंटा तक नहीं पीना है। उसके बाद अगर नहीं ठीक होंगे तब हमसे संपर्क करिएगा। टेस्ट वगैरह लिखेंगे, जैसे देखिए इस नंबर मोबाइल नंबर हम दे दिए इसमें। उसके बाद अगर नहीं ठीक होगा तो फिर टेस्ट होगा, जैसे एम्पिसिलाइट विटालिस सब हो गया, मलेरिया टाइफाइड वगैरह अलग। तब आप लोग अगर दवा लिखाना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करिएगा। बीमारी का कॉल मत करिएगा, व्हाट्सअप ही करिएगा, हम दवा आपको लिख कर भेज देंगे। कोई भी बीमारी को हो, दवा हम लिख कर भेज देंगे। बस सिर्फ इस नंबर पर आप लोग संपर्क करिएगा। देखिए ब्लड टेस्ट, ये फिर अगर नहीं ठीक हो